हेलो एवरीवन, मैं अजय वेलकम करता हूँ रेलवे की पाठशाला पे। मैं आप सब लोगों के लिए एक और ट्रिक लेके आया हूँ प्रॉफिट एंड लॉस से, जहाँ से आरआरबी ग्रुप डी में ये क्वेश्चन आ सकता है। देख सकते हो आप, पहले भी आए हुए हैं ऐसे क्वेश्चन। तो गाइज, इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे करेंगे? करने के तो 3-4 तरीके हैं, लेकिन आप लोग कैसे करोगे उसे आप थोड़ा सा ख्याल रखना। देखो, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है। एक व्यक्ति कुछ संतरे 1 रुपए में 11 की दर से खरीदता है। जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको निकालना हो तो वह 1 रुपए में कितने संतरे बेचे कि 10% का लाभ हो जाए। सबसे पहले तो आप नोट लिख लो पूरी मैथ्स में। जो फाइंड आउट करते हैं अपन, फाइंड आउट कर रहे हैं उसे मल्टीप्लाई में लिखते हैं, गुणा में लिखा जाता है। दूसरा, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो रुपए ऊपर लिखे जाएंगे और वस्तु नीचे लिखे जाएंगे। तो आपके पास में 1 रुपए में 11 की दर से खरीदा। अब आप मुझे बताओ, फाइंड आउट क्या करना है? यहां से फाइंड आउट करने वाली चीज ऊपर लिखी जाती है। तो यहाँ पे 1 रुपए में कितने संतरे बेचे कि 10% का लाभ हो जाए। तो 10% का लाभ का मतलब क्या हुआ भाई साहब? क्या 110% नहीं हुआ क्या? तो फाइंड आउट करने वाली चीज ऊपर लिखी जाएगी 110%। और देखना, 1 रुपए में 11 की दर से खरीदता है। खरीदने का मतलब सीपी होता है और सीपी का मतलब 100% होता है। तो जो दी जाती है वो चीज हमेशा नीचे लिखी जाएगी। 0 से 0 कट गया, 11 से 11 कट गया, कितना बच गया? 1/10 बच गया। मतलब 1 रुपए में 10 है। क्या कोई ऑप्शन? ऑप्शन नंबर ए विल बी राइट आंसर। मैं उम्मीद कर रहा हूं क्या लिखोगे? रुपए ऊपर, वस्तु नीचे। फाइंड आउट करने वाली चीज हमेशा मल्टीप्लाई में लिखी जाती है और जो दी जाती है वो हमेशा नीचे की साइड पे लिखी जाती है। समझ में आ गई? तो आप लोग सेशन को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है ना गाइस? ज्यादा से ज्यादा मैं रोज 1-2 ट्रिक आप लोगों के लिए लेके आऊंगा। लाइव क्लास भी मैं लेके आऊंगा। कंप्लीट 2018 में ग्रुप डी में जो पूछा गया था टाइम एंड वर्क, बहुत अच्छा टाइम एंड वर्क पूछा गया था भाई साहब। मैं देख के सन हो गया कि ऐसे क्वेश्चन ग्रुप डी में आते हैं। तो वो वाला कंप्लीट टाइम एंड वर्क का 30-40 क्वेश्चन है, वो मैं एक बार 101 वीडियो में डाल दूंगा, ठीक है ना? उसके बाद में और सारी वीडियो डाल देंगे। चलो, ये वाला क्वेश्चन आप करके बताओ। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये वाला क्वेश्चन जरूर आएगा। एक व्यक्ति कुछ संतरे 1 रुपए में 25 की दर से खरीदता है। सबसे पहले क्या करोगे? रुपए ऊपर, वस्तु नीचे, इनटू 1 रुपए में कितने सेव बेचे कि 25% का लाभ हो जाए। 25% का लाभ का मतलब 125%। फाइंड आउट करने वाली चीज हमेशा ही गुणा में आएगी, मल्टीप्लाई में आएगी, ठीक है? अब देखो, खरीदता है मतलब सीपी खरीद रहा है। सीपी हमेशा 100% मानते हैं। तो यहाँ पे कितना हो गया? डिवाइड बाई 100%। देखो, 25 पंजू 125, इसको इससे काटोगे तो 20 बार कट गया। कितना हो गया? 1/20। उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों को ये बात समझ में आई होगी। कितना हो गया? ऑप्शन नंबर सी विल बी राइट आंसर। कोई भी क्वेश्चन है, आप ऐसे क्वेश्चंस को आप बड़े आसानी से कर सकते हो। ट्रिक्स पता चली आप लोगों को? मजा आया ट्रिक में? तो सेशन को शेयर जरूर करिएगा भाई। इस ट्रिक को आप 10-15 हजार लोगों तक पहुंचाइए, क्योंकि यार ट्रिक बनाने में बड़ी मेहनत लगती है और आप लोगों तक पहुंचाने में भी। तो जितने ज्यादा लोगों के पास पहुंचेगी मुझे उतना ही अच्छा लगेगा। बाकी अगर आपको और किसी चैप्टर की ट्रिक चाहिए तो ये वाला नंबर ले लीजिए। इस वाले नंबर पे आप मैसेज कर दीजिए व्हाट्सअप, और आप लोग मेरे से पूछ लीजिए कि सर और इस चैप्टर की भी ट्रिक बना दीजिए। तो मैं वैसे 2-3-5 क्वेश्चन ट्रिक बना दूंगा। प्रॉफिट एंड लॉस से और भी बहुत सारी ट्रिक मैं बनाऊंगा गाइस, ठीक है? ये बात समझ में आ गई आप लोगों को? ये वाला क्वेश्चन करके बताइए फटाफट से। देखो, एक व्यक्ति 1 रुपए में 32 संतरे बेचने पर, 1 रुपए में 32 संतरे बेचा, रुपए ऊपर वस्तु नीचे, तो 40% की हानि होती है। 40% हानि का मतलब 60% में ही बेचा। उसे 20% का लाभ कमाने के लिए 1 रुपए में कितना बेचेगा? 20% लाभ का मतलब 120। देखो, ये फाइंड आउट करना है। फाइंड आउट करने वाली चीज ऊपर, और गिवन क्या भाई साहब? देखो, 40% का लॉस बेचने पर एसपी होता है कितने का भाई? 40 की लॉस होती है तो 60 ही तो आएगा। तो जो गिवन होती है वो चीज नीचे, 60 दूनी 120,
और ये कट गया, इससे तो कितना हो गया 1/16 खत्म। 1 रुपये में 16। ऑप्शन नंबर ए विल बी राइट आंसर। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये बात सही लगी होगी। और भाई वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, बहुत मज़ा आने वाला है। ऐसी ही ट्रिकें मैं लेके आता रहूँगा आप लोगों के लिए, लेकिन कम से कम 10-15 हज़ार लोगों तक आप पहुँचाइए। अगर कोई भी विद्यार्थी इस ट्रिक को देख रहा है, वो टाइम एंड वर्क का मैं कंप्लीट सॉल्यूशन लेके आऊँगा 2018 के ग्रुप डी के क्वेश्चन का, ग्रुप डी के क्वेश्चंस का, ठीक है ना। लाइव लेके आऊंगा, चैनल पे जाके देख लेना। शायद 5 बजे क्लास होगी आज, 6 बजे कर लेते हैं। 6 PM पे क्लास होगी। 6 PM पे अगर आप क्लास लेते हो तो टाइम एंड वर्क के कंप्लीट 30 या 40 क्वेश्चन है जितने भी, उनका मैं कंप्लीट सॉल्यूशन लेके आऊंगा 2018 के ग्रुप डी का। 6 बजे क्लास होगी 6 PM पे, ठीक है ना। थोड़ा सा स्टूडियो की दिक्कत है तो वो थोड़ा टाइम मैनेज नहीं हो पा रहा, तो आप मेरे लिए करना, बाकी आपके लिए डेली वीडियो आएगा 2018 के ग्रुप डी का कंप्लीट टाइम एंड वर्क का सॉल्यूशन। फिर ऐसे ही नंबर सिस्टम का, ऐसे ही सिंप्लीफिकेशन का, ऐसे ही चैप्टर वाइज अपन सॉल्यूशन ले आएंगे 2018 का, ठीक है ना। ओके, आगे चलते हैं गाइस। ये वाला क्वेश्चन कर सकते हो। एक व्यक्ति 1 रुपए में 12 संतरे बेचने पर 20% की हानि होती है। अच्छा, 20% हानि होने का मतलब 80% में बेचा, तो 20% लाभ कमाने के लिए, 20% लाभ कमाने का मतलब 120 में बेचने की बात कर रहा है। तो मैंने क्या बोला था भाई साहब, बहुत आसान है, कुछ भी नहीं करना। क्या करना, 1 रुपए में 12 रुपए, ऊपर वस्तु नीचे, गिवन क्या 80%, फाइंड आउट क्या करना है 120%। तो ये कट गया भाई साहब 10 बार और ये कट गया 8 बार, तो 1/8। ऑप्शन कौन सा, ऑप्शन नंबर ए विल बी राइट आंसर। क्लियर, थम कर दीजिए। और कमेंट जितने ज़्यादा करोगे मेरा हौसला उतना ही बढ़ेगा, और आप लोग जितने ज़्यादा सेशन को शेयर करोगे मुझे उतना ही मज़ा आएगा, ठीक है ना गाइस। मैं आपका साथी अजय ऐसी ही ट्रिक लेते आता रहूँगा, और आप ज़्यादा से ज़्यादा फैला दीजिए ट्रिक को, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन कौन कौन करके बताएगा। अब ऐसा आएगा तो क्या होगा, यहाँ पे ऑप्शन थोड़ा गलत है तो ठीक है ना, ऑप्शन में जो आंसर है वो आएगा नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ पे 18 कर लेना, 18 आएगा आंसर। देखो 40 रुपए में 45 सेव बेचने पर, भाई कितने रुपए में, 40 रुपए में 45 सेव बेचने पर, रुपए ऊपर वस्तु नीचे, रुपए ऊपर वस्तु नीचे, तो एक व्यक्ति को 20% की हानि होती है। 20% हानि का मतलब 80 में बेचना चाह रहा है, तो 20% लाभ कमाने के लिए, तो 20% लाभ का मतलब 120%। जो फाइंड आउट करना होता है वो ऊपर, जो गिवन होता है वो नीचे। देखो यहाँ पे 40 दूनी 80, ये कट गया 60 बार, और ये कट गया 15 चौके 60 और 15 × 45, तो ऊपर कितना हो गया 4 रुपए, और नीचे कितना हो गया 3 वस्तु, ऊपर रुपए ही होंगे, ठीक है ना। अब आपको क्या बोल रहे हैं, 24 रुपए में, 24 रुपए में कितने सेव बेचेगा। अब आप मुझे एक बात बताओ, आप मुझे एक बात बताओ, यहां पे इस 4 को 24 बनाना है, इस 4 को 24 बनाना है, 24 रुपए बनाने, तो 24 रुपए बनाने के लिए मुझे इसको कितने से गुणा करना पड़ेगा, 6 से। अगर भाई इसको 6 से गुणा किया तो इसको भी मैं कितने से गुणा करूंगा, 6 से, तो 18। तो 24 रुपए में कितने आर्टिकल बेचेगा भाई साहब कि 20% का लाभ हो जाए, 18 आर्टिकल बेचेगा। ऑप्शन नंबर सी विल बी राइट आंसर। ओके गाइस, बाय बाय, टेक केयर एंड लव यू। उम्मीद करता हूँ ट्रिक अच्छी लगी, और ये ट्रिक अच्छी लगी तो आप सेशन को शेयर कर देना। कोई भी और चैप्टर की ट्रिक चाहिए, नंबर 1665 लिख दीजिए। 6 बजे टाइम एंड वर्क का कंप्लीट सॉल्यूशन मैं आप लोगों के लेके आऊंगा 2018 के ग्रुप डी का। 6 बजे या 7 बजे, ठीक है ना बाबा, 6 या 7 बजे कंप्लीट सॉल्यूशन लेके आऊंगा। चलो मैं 7 बजे ही लेके आ जाता हूँ, आप बोलो 7 बजे ही लेके आ जाता हूँ, और बोलो 7 बजे ज़्यादा बढ़िया रहेगा ना। 7 PM पे मैं कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों के लिए ले आऊँगा, ठीक है ना। क्योंकि कल भी 7 बजे हुई थी तो आज भी 7 बजे हो जाती, 1-1.5 घंटे 2 घंटे की क्लास तो अच्छी रहेगी। टाइम फिक्स ही रखते हैं अपन, 7 बजे ले लेते हैं, ठीक है ना। 7 से 9 ले लेते हैं, ठीक है बाबा। 7 से 9 कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों का 2018 के ग्रुप डी के क्वेश्चन का पोस्टमार्टम करेंगे, ठीक है ना। सारे के सारे लोग आ जाना। ये ट्रिक कैसी लगी आप लोग मुझे बता देना, नंबर ये है, और भी कोई चीज़ चाहिए आपको मुझे बता देना।
अगर आपको कोई कोर्स से रिलेटेड बात करनी है कि सर कोर्स कैसे खरीदे आपके मैथ्स का, तो वो भी आप पूछ सकते हो। मैं आप लोगों को बॉन्ड नहीं कर रहा कि आप मेरा कोर्स खरीदो ही, लेकिन अगर आप कोई परचेज करना चाहते हो VOD, तो आप लोग इस नंबर पे मैसेज कर लेना, वो भी आप लोगों को बता दिया जाएगा। ओके, बाय बाय, टेक केयर एंड लव यू। एंड कर रहा हूँ सेशन को।